Hey guys, I am Akriti. If you're new to this channel, I am a law student at Faculty of Law, Delhi University, and this is another episode of Days in My Life at my law school. Guys, I just woke up. If you can't already tell, क्योंकि मेरा face इतना puffy puffy हो रहा है, but yeah, I just woke up and I'm having गरम गरम चाय. बिकॉज बहुत सर्दी है, बहुत ज़्यादा. अभी भी मैं हीटर चला के बैठी हूँ. द गुड थिंग अबाउट टुडे इज दैट आई हैव अ क्लास एट 12, सो आई हैव अ लॉट ऑफ टाइम इन माई हैंड. गुड मॉर्निंग गाइस. बेस्ट पार्ट अबाउट विंटर्स, बेस्ट बेस्ट एवर. तो अभी आई एम जस्ट गोइंग टू हैव माई गरम गरम चाय और करते हैं थोड़ी चाय पे चर्चा. सो लेट्स टॉक अबाउट टुडे स्पॉन्सर ऑफ दिस वीडियो. अब बाहर लाइट भी हो गई है थोड़ी, अब ज्यादा सुबह हो गई है. ओके गाइस, सो वी ऑल नो हाउ हार्ड इट इज टू गेट इनटू योर ड्रीम लॉ स्कूल नाउअडेज. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू ऑल टू हैव अ कंपेटिटिव एज, गाइडेंस एंड मेंटोरशिप, व्हिच आई ऑलवेज विश दैट आई हैड. बट नाउ देयर इज नो नीड टू वरी. फिजिक्स वालास, लॉ वाला इज स्टार्टिंग देयर क्लैट अचीवर्स 2025 बैच, एंड फिजिक्स वाला विल ऑल्सो गाइड यू थ्रू एवरी स्टेप ऑफ योर क्लैट जर्नी, वेदर इट इज हाउ टू अप्लाई, वेयर टू अप्लाई, वॉट इज द सिलेबस, वॉट क्वेश्चंस आर रिपीटेड. बेसिकली दे विल गिव अ 10x बूस्ट टू योर क्लैट एंट्रेंस एग्जाम प्रेपरेशन. इस बैच का जो करिकुलम है वो इतना एक्सटेंसिव है दैट इट covers all the key areas so that you're fully prepared to give the CLAT entrance examination. They will be your guiding light the entire time and you don't need to waste your time in researching and all of that. And it is also starting another batch which is CLAT Achievers Pro Batch 2025. Isme basically aapko access mil jayega jo bhi upcoming batches hain 2025 CLAT preparation ke. You will constantly be updated about the latest resources and content throughout your CLAT journey. Ye wala batch basically covers 9 law entrance exams, whether it is for Delhi University or NLU. So you will have options and obviously aap fir apne dream law school ke liye prepare kar sakte ho. Moreover, the highlight about this batch is that you will also get mentorship from the NLU toppers. I mean, can you believe that? This is a type of mentorship that I have always wanted to have, that is to learn from the best. Iske alawa you will also have 30 plus study modules. You will dive deeper into the core concepts with comprehensive study materials, 10,000 plus practice questions. और मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि क्लैट का पैटर्न चेंज हो गया है, तो ये सब कुछ न्यू पैटर्न के हिसाब से होगा. एंड द बेस्ट पार्ट इज यू वोंट बी स्ट्रेस्ड और रिस्ट्रिक्टेड ये कोर्स लेने के बाद, बिकॉज यू कैन लर्न एट योर ओन पेस विद द फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ दीज टू बैचेस. यू कैन स्टडी एनीवेयर एट एनी टाइम बिकॉज यू विल ऑलवेज हैव अ कन्वीनियंट ऑनलाइन एक्सेस, व्हिच इज सो अमेजिंग. So are you ready to score high in CLAT? Then join CLAT Achievers Batch 2025 or CLAT Achievers Pro Batch 2025. The CLAT Achievers 2025 batch is for 6,999 only, while the CLAT Achievers Pro 2025 batch is for 10,499 only. And these prizes are for limited time, so hurry. And you can also use my code AKY500 for additional 500 rupees off. And I can't wait to see you all in your dream colleges. Chalo guys, ab main to hu apne dream college mein, to jaldi se jaake ready ho jati hu for my class and I will see you at college. So guys, if you watched my previous videos, you would know that I am in my 5th semester and I love walking to my college. Especially sardiyon mein sabse best part hai chal ke college jana, kyunki garmiyon mein to itni dhoop hoti hai, hamesha rickshaw lena padta hai. एंड मेरी पहली क्लास थी आईटी लॉ की क्लास. पहले के सेमेस्टर्स में ऐसा होता था कि अगर किसी स्टूडेंट के पास दुख की दिख जाए तो वो प्रोफेसर उसको इतना रोस्ट करता था, बट आई थिंक थर्ड ईयर में आके कोई किसी को कुछ भी नहीं बोलता है. आफ्टर माई क्लास आई वेंट टू द लाइब्रेरी विद माई फ्रेंड, क्योंकि हमें बिजनेस रेगुलेशंस की बुक इशू करानी थी. BR is a very new subject for us और उसके अंडर काफ़ी सारे लॉज आते हैं, तो उसकी एक कंसोलिडेटेड बुक मिलना मुश्किल होता है थोड़ा, और इस सब्जेक्ट की दुक्की भी नहीं आई है. बिजनेस रेगुलेशंस की बुक ही नहीं है यहाँ पे.
गाइज आई जस्ट मेट माई फ्रेंड्स और छोटी सी एक शॉर्ट वेरी शॉर्ट ट्रिप का प्लान बन रहा है. लेट्स सी कि क्या होता है. सो ऑन माई वे टू मीट मोर ऑफ माई फ्रेंड्स आई सैट नेक्स्ट टू द ड्राइवर ऑन द ई रिक्शा ऑन द फ्रंट सीट और उन्होंने मुझे अपनी लाइफ के बारे में काफ़ी कुछ बताया. उन्होंने ये भी बताया कि वो ब्रोकरेज का काम भी करते हैं रिक्शा चलाने के साथ साथ. उन्होंने मुझसे ये भी पूछा कि आप कौन से ईयर में हो एंड व्हेन आई टोल्ड हिम दैट आई एम इन माई थर्ड ईयर ही सेड कि आप तो चले जाओगे आते रहना नॉर्थ कैंपस एंड ऑल ऑफ दैट. So I reached this Starbucks which is in Kamla Nagar. This is the closest Starbucks to our college and I met my friends and we sat together. They were studying for their paper while I was studying the problem for my memorial taki main decide kar sakun ki mujhe respondent ki side leni hai ya fir petitioner ki. Hey guys, so it is the next day and I haven't been to college today because I have a lot of moot court ka kaam. And since you all know that moot court is our practical paper, so we have a lot of assignments and presentations and all of that. So hamara is baar ka jo moot court ka paper hai, basically different activities mein divided hai. सबसे पहले हमारा था क्लाइंट काउंसलिंग विच वॉज सुपर फन. उसमें मैं एक बार एडवोकेट बनी थी और मेरी फ्रेंड क्लाइंट बनी एंड वाइस वर्सा एंड इट वॉज सुपर फन. वी हैड अ लॉट ऑफ फन ड्यूरिंग दैट एक्टिविटी. बेसिकली क्लाइंट काउंसलिंग तब होता है व्हेन यू आर एन एडवोकेट एंड अ क्लाइंट कम्स अप टू यू एंड अप्रोचेस यू विद अ प्रॉब्लम. सो हाउ डू यू डील विद इट एंड ऑल ऑफ दैट. सो दैट इज क्लाइंट काउंसलिंग. उसके बाद हमारा केस एनालिसिस हुआ था जिसमें हमें एक केस को एनालाइज करना था. उसमें क्या गुड फैक्ट्स हैं क्या बैड फैक्ट्स हैं वगैरह वगैरह. वो तो बेसिकली एक रिटन सबमिशन था तो आई सबमिटेड दैट. फिर उसके बाद वी हैड आवर मॉक ट्रायल व्हिच वाज अगेन काइंड ऑफ स्ट्रेसफुल बट आल्सो अ लॉट ऑफ फन व्हाइल परफॉर्मिंग इट. तो उसमें बेसिकली क्या था कि वी वर अ टीम जिसमें हाफ ऑफ अस वर डिवाइडेड इनटू प्रोसिक्यूशन काउंसिल एंड हाफ ऑफ अस वर डिफेंस काउंसिल. आई वॉज द डिफेंस काउंसिल इन दैट. इट वॉज बेसिकली अ केस ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट और उसमें मैं डिफेंस काउंसिल बनी थी. कैन यू बिलीव इट. बिकॉज मुझे लगा कि मुझे अपने थोड़े इमोशंस को ओवरकम करना चाहिए बिकॉज दिस इज व्हाट बीइंग अ लॉयर इज ऑल अबाउट. It is to overcome your emotions and defend your client no matter what. Mock trial mein pehli baar we wore our formals to college and we went on the stage and performed. Pehle prosecution ka opening statement tha, fir defense ka opening statement tha, fir examination tha witnesses ka, fir cross examination. So we got to learn a lot usme to. Aur ab hai moot court. मॉक ट्रायल में और मूट कोर्ट में बेसिकली दोनों में ही केस लड़ना होता है. लेकिन मॉक ट्रायल में देर इज आर्ग्यूमेंट्स एंड एग्जामिनेशंस ऑन द क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स और मूट कोर्ट में देर आर आर्ग्यूमेंट्स एंड प्रेजेंटेशंस ऑन द क्वेश्चन ऑफ लॉ. मूट कोर्ट इज अ मिड डिफिकल्ट एज कम्पेयर टू मॉक ट्रायल. तो बेसिकली देर आर फाइव मूट प्रॉब्लम्स गिवन इन आर केस मटीरियल और उसमें से एक एक करके हर ग्रुप को डिवाइड हो गई है. So we have moot problem number 5 और इसमें basically murder का case है और मैं defense counsel हूँ. So I have to defend a specially abled Olympic athlete who have by a mistake of fact shot her girlfriend. I have to prepare all of that. हमारे case mat में proper उसकी guidelines दी हुई है. इसमें basically we have to identify the issues. This is going to be a bit intense because first of all individual work है. जो हमारे your honor होंगे मतलब हमारे teacher वो rebuttal भी कर सकते हैं. सबसे पहले I have to prepare a written memorial of around 20-25 pages. फिर उसके बाद I will also have to prepare for my oral submissions. और इसके बाद होगा हमारे internship diary जिसमें हमें day to day हमने अपनी internships पे क्या क्या किया था, कौन से cases हम लोगों ने attend किए थे, कौन से courses हम गए थे, वो सब mention करना है और हमारा internship certificate भी लगाना है. So that is the activity जो उसके बाद होगी. So I will try to vlog that also. अभी मैं मेमोरियल प्रिपेयर करना स्टार्ट कर रही हूँ बिकॉज इट इज गोइंग टू बी अ लेंथी प्रोसेस. द बेस्ट पार्ट इज कि हमारा मर्डर का केस है तो इट इज काइंड ऑफ इंटरेस्टिंग बट रिसर्च पार्ट इज द मोस्ट डिफिकल्ट बिकॉज बहुत सारे केसेस रिसर्च करने पड़ते हैं. हाँ
आफ्टर माई क्लास आई वेंट टू दिस क्रिस्टल फोटोकॉपी शॉप जो आर्ट्स फैकल्टी में है. यूजुअली मैं जो CLC के पास वाली फोटोकॉपी शॉप है वहां पे जाती हूँ, पर मैं इस बार इस वाली फोटोकॉपी शॉप पे गई. यहाँ पे एक आंटी बैठी थी और वो लिटरली सब संभाल रही थी, और मैं फिर सोच रही थी कि इन कॉलेजेस की वजह से कितने लोगों के छोटे छोटे बिजनेस चल रहे थे अपनी फी रिसीट का प्रिंट आउट निकालने के लिए, क्योंकि हमें हर सेमेस्टर सबमिट करनी होती है ऑफिस में. किसका कॉपी किया तूने इसमें? गाइस देखो, अब हम फिफ्थ सेमेस्टर में, अब हमें सच में काम करना पड़ता है कॉलेज आके, अनलाइक पहले. गाइस वी आर इन ड्राफ्टिंग क्लास. दिस इज आवर फर्स्ट ड्राफ्टिंग क्लास एंड इट्स द एंड ऑफ द मंथ. शुगर मम्मी. Yes. After all of my classes, I went to Patel Chest, क्योंकि यहाँ पे एक दुकान है फ्रेंड्स कंप्यूटर्स. यहाँ पे सारे केस मैट मिलते हैं हर साइजेस में. एंड यहाँ पे मैं गई थी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की बुक लेने, बट अभी तक आई नहीं है. आई वेंट होम उसके बाद. एंड गाइज, ये व्लॉग बाकी व्लॉग से डिफरेंट है, बिकॉज इन दिस व्लॉग आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू फिगर थिंग्स आउट रादर देन जस्ट हैंगिंग आउट विद माई फ्रेंड्स, बिकॉज दिस इज अ पार्ट ऑफ माई लॉ स्कूल एज मच एज दैट इज. या आई थॉट आई वुड शो दिस पार्ट टू यू गाइज एज वेल, एंड आई थॉट टुमारो इज माई मूड कोड, बट इट हैज़ बीन पोस्टपोन्ड. So if you want to see how my mood court went, how I completed my memorial draft and all of that, then wait for the next vlog. And for more insights into the life of a law student, don't forget to subscribe to my channel, like this video, and I will see you next time. Bye. Care, why don't you recognize I'm so